हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे टेक्निकल चैनल पर स्वागत है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए। हाँ तो दोस्तों, आप भी सीख सकते हो काइनमास्टर से इको लगाना। तो हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं काइनमास्टर से इको कैसे लगाते हैं। तो आइए जानते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप अपने मोबाइल में काइनमास्टर ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद देखिए, इस तरीके से मैं अपना बैकग्राउंड में कौन सा भी फ़ोटो चॉइस कर लेता हूँ। उस तरीके से आप अपना चॉइस कर लेना है इस तरीके से, और वॉइस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जो अपना वॉइस है रिकॉर्ड कर लेना है इस तरीके से। देखिए, मैं रिकॉर्ड कर लेता हूँ। देखिए, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। दोस्तों, काइनमास्टर की सभी एडिटिंग सीखने के लिए हमारे टेक्निकल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए। देखिए दोस्तों, मैं अभी रिकॉर्डिंग किया हूँ, तो इस तरीके से आपको रिकॉर्डिंग कर लेना है। उसके बाद आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके डुप्लीकेट ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। देखिए, मेरी डुप्लीकेट वॉइस रिकॉर्डिंग हो चुकी है। तो आपको इस पर टैप कर लेना है, थोड़ा आगे कर लेना है। देखिए, इस तरीके से। तो मैं प्ले करके दिखाता हूँ। हमारे टेक्निकल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए, क्योंकि हम ऐसे इसको ज़्यादा ही इको लगा है। तो आपको क्या करना है, आपके आवाज़ वॉल्यूम है उस पर कम कर लेना है। देखिए, इस तरीके से मैंने कम कर लिया। तो इस तरीके से कम करके आपको फिर से एक बार मैं चला के दिखाता हूँ। हमारे टेक्निकल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए, क्योंकि तो देखिए दोस्तों, हमारा इको जो है वो बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपना इको काइनमास्टर से लगा सकते हो। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें।